What is signal? Okay, good. What's a signal? Right. Superb. Then? Analog signal and digital signal. Very nice. Analog signal and digital signal. Okay. Yes. Then? Did we also cover continuous time versus discrete time signals? Continuous signals and discrete signals? Yes, ma'am. Okay. Yes, ma'am. Okay, okay. And can somebody just touch upon what's an analog signal then? I know a waveform is an analog signal, but then what is it that makes it analog? Continuity. Continuity makes it analog. Continuity in terms of what? What's our x-axis? Time. Time, very nice. And what's a y-axis? Y-axis could be whatever we are measuring. That's the dependent variable in that case, right? So continuous in terms of time and continuous in terms of amplitude. If you can see this, so it is continuous in terms of time and continuous in terms of amplitude, right? When I call it a digital signal, when it is discrete in time and it is discrete in amplitude, right? And we have also seen what do I mean by continuous amplitude and discrete amplitude. Amplitude jab aapka numeric hoga, categorically numeric hoga, tab wo discrete hoga. Agar wo continuous hoga, 5.12345, it is varying with respect to time, then it's a continuous amplitude signal, right? And we have also seen this in what scenarios I will be using a digital signal processing. Right, a majority of these signals that exist in nature are real world. Real world signals are analog in nature. I have to do some processing on it, but then before doing some processing on it, I need to convert it to a digital signal. And now I know what are the basics required when I am differentiating between my analog signal and digital signal. Right, is this clear till here? Should we continue? Yes. Okay. Okay. So our next thing that we are starting with students is analog system and digital system, right? हमने एक चीज किया था, ma'am ने किया था, एक तो ma'am बात कर रही थी signal के लिए, right? So what is a signal? That is what we have touched upon. Now can somebody tell me, एक हमने किया था signal और एक हमने किया था system. What's a signal? One word to a signal. And what's a system? Let us just come to system later on. Ye definition humne kiya hai. Signal kya hai? What is a signal? Dependent variable or independent variable? Dependent on time. Dependent on time, right? So this is a dependent variable. So what's a signal? Measuring voltage is a signal? Yes. Measuring temperature is a signal? Yes. Measuring pressure is a signal? Yes. Measuring the color value is a signal? So anything that I measure, so a physical measurement is a signal? In short, what I am trying to measure, let it be voltage, pressure, color signal, whatever, right? Then what's a system? System kya hota hai? System wo hota hai jo ek physical device hota hai, है ना, जिसमें आप इनपुट देते हो और आउटपुट एक्सपेक्ट करते हो. दैट्स अ सिस्टम. फॉर आवर कंप्यूटर सिस्टम्स एज वेल, वी हैव यू ट्राई टू मेक एनी सिस्टम, यू ट्राई टू मेक अ वॉइस रिकॉग्निशन सिस्टम, राइट? सो व्हाट्स अ वॉइस रिकॉग्निशन सिस्टम? व्हेन आई गिव वॉइस एज द इनपुट एंड आई ट्राई टू प्रेडिक्ट द, आई ट्राई टू गेट द टेक्स्ट आउट ऑफ इट और आई ट्राई टू गेट मीनिंगफुल इन्फॉर्मेशन आउट ऑफ इट, राइट? सो दैट इज माई वॉइस रिकॉग्निशन सिस्टम. बट उसमें सिग्नल क्या है? उसमें सिग्नल मेरा वॉइस है. बट सिस्टम क्या है? सिस्टम वो पूरा जो हम डेवलप कर रहे हैं, वॉइस रिकॉग्निशन सिस्टम. सो बेसिकली आई कॉल इट एज अ वीआर सिस्टम. सो दैट्स माय सिस्टम एंड ऑल. सो दैट्स अ फिजिकल डिवाइस. ओके, सो व्हेन आई से एन एनालॉग और डिजिटल सिग्नल, दैट्स इन टर्म्स ऑफ सिग्नल्स दैट वी आर टॉकिंग, द यूनिट ऑफ द मेजरमेंट थिंग. बट व्हेन आई टॉक अबाउट एनालॉग एंड डिजिटल सिस्टम्स, दैट इज इन टर्म्स ऑफ द फिजिकल डिवाइस दैट वी आर टॉकिंग इन टर्म्स ऑफ, राइट? सो एनालॉग सिस्टम्स, एनालॉग का मीनिंग वही रहेगा. एनालॉग का मीनिंग हमारे लिए है जो कॉन्टिन्यूअस है टाइम में और जो कॉन्टिन्यूअस है एम्पलीट्यूड में, राइट? सो एनी एनालॉग सिस्टम, इफ आई हैव, लेट मी जस्ट, इफ आई कैन जस्ट इरेज दिस.
Yes. So when I am talking about any system, as I said, I need to give an input. So your CPU is a system, right? Central processing unit is a system to which you give input. And you expect some output. Basic computer architecture में सीखा था हमने, right? So अब analog system अगर है, तो input भी analog होगा और output भी analog होगा, right? And अगर digital system है, तो input digital signal होगा, output भी digital signal होगा. Do we agree to this? Everybody, are we agreeing to this? Yes. Okay. So if I have an analog signal as the input. And I'm expecting the output to be analog. I call that system as an analog system. Okay. Ab analog system ka example kya hai? Kya example hai? Agar mera input bhi analog hai. Aur output bhi analog hai. Any amplifier circuit. ये अगर आप लोग को पता होगा एनी एम्पलीफायर सर्किट या आप लोग ने कभी बीडब्ल्यूई बेसिक इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स फर्स्ट ईयर में किया था ना उसमें किया होगा एम्पलीफायर सर्किट्स एंड एवरीथिंग हैव यू डन दैट हैव यू टच्ड अपॉन दैट एनी टाइम हैव यू हर्ड ऑफ दिस कल जो हमने ड्रॉ किया था एक सिंपल सा सर्किट ड्रॉ किया था राइट एंड देन आई हैव अ रेजिस्टर आई हैव अ कैपेसिटर अहेड ऑफ दिस एंड देन आई गेट द आउटपुट राइट दिस इज सम काइंड ऑफ एनालॉग सिस्टम दैट मैम हैज ट्राइड टू क्रिएट हियर एंड गिविंग द एनालॉग सिग्नल टू द इनपुट एंड गेटिंग द आउटपुट आउट ऑफ इट इज नथिंग बट माय एनालॉग सिस्टम राइट अब डिजिटल सिस्टम का एग्जाम्पल देते हैं डिजिटल सिस्टम का मैम एग्जाम्पल देगी क्या कैन समबडी गिव मी अ डिजिटल सिस्टम का एग्जाम्पल कोई भी एग्जाम्पल डिजिटल सिस्टम का एग्जाम्पल कोई भी एग्जाम्पल सिंपल सा एग्जाम्पल डे टू डे लाइफ एग्जाम्पल दैट यू कैन गिव इट टू मी टेकिंग कि उसमें इनपुट भी डिजिटल जा रहा है और आउटपुट भी डिजिटल आ रहा है एनीथिंग यस एनी डिजिटल सिस्टम एग्जाम्पल दैट वी हैव इन नेचर एग्जिस्टिंग अभी अभी हमने बहुत सारा सीखा है any so can I say a digital calculator is a digital system simple example input kya lega numbers na aur output kya dega numbers hi dega right so a digital calculator that I can possibly use it online and try to get the output is this one good example for a digital system Yes, a digital clock possibly can take a digital input. मैं digital clock भी लिख रही हूँ ये simple से examples हैं कि ma'am जो digital system बोल रही है digital clock. What's a digital clock? What it takes as input? Output तो मुझे digital time देगा display करेगा ना digits में time display करेगा but that is also digital. So input क्या लेगा एक काउंटर लेता है ये पता है आपने किया होगा DLCO सेकेंड ईयर डिजिटल काउंटर काउंटर डिजाइन किया था ना एक डिजिटल लॉजिक डिजाइन DLDA DLDA था तुम लोगों को DLCOA था DLCOA सब्जेक्ट DLCOA हाँ DLCOA ना सो इन DLCO यू माइट हैव डिजाइंड अ काउंटर दैट काउंट्स फ्रॉम 0 टू 59 0 टू 5 0 टू 9 ऐसे डिजाइन किया होगा सो अ डिजिटल क्लॉक विल टेक अ डिजिटल काउंटर एज द इनपुट्स एंड इट विल प्रोड्यूस मी द रियल टाइम इन नंबर ऑफ डिजिट्स राइट सो दिस इज एनालॉग सिस्टम एंड डिजिटल सिग्नल इज दिस क्लियर सिस्टम क्लियर हुआ सबको signals and systems please why am I taking so much of time in this is because we need to understand this very clearly and then and only then we can proceed with our actual DSP digital signal processing right till the time you don't understand signals properly and systems properly we won't be able to continue further right so have you seen this diagram before in some subject aisa koi diagram dekha hai humne yes ma'am अच्छा ये कौन सा सिग्नल है सबसे पहले तो उसकी बात करते हैं व्हाट इज दिस सिग्नल एनालॉग एनालॉग सिग्नल एंड व्हाई आर यू सेइंग दैट इट्स एनालॉग बिकॉज़ ऑफ द शेप ऑफ द सिग्नल बिकॉज़ ऑफ द कर्व्स बिकॉज़ ऑफ द कर्व्स ओके
एनालॉग वेव्स. ओके, एनालॉग क्यों नाम दिया है सिग्नल को? कॉन्टिन्यूअस इन टाइम एंड कॉन्टिन्यूअस इन एम्पलीट्यूड. सिंपल, अभी से याद रखो, एनालॉग का कोई भी सवाल पूछे, इट इज कॉन्टिन्यूअस इन टाइम एंड कॉन्टिन्यूअस इन एम्पलीट्यूड, दैट्स व्हाई आई कॉल इट एज एन एनालॉग सिग्नल. सिंपल, गॉट इट? Yes, so so that's why I'm calling it as an analog signal. अब इसमें एक दो चीजें हैं जो हमें पता होनी चाहिए. And number one thing is, do you know that? Okay, so let me just draw this here in a simplified manner. ये मैम ने ऐसे draw किया है, ठीक है? अगर मैम इसको ऐसे draw करती, ठीक है? और second wave में मैम इसको ऐसे draw कर रही है. What is the difference? एक कुछ phases करके सीखा है हमने, waveform में phases होते हैं. Yes. This है ना? So this is how many phases? Four phases. So that's one. Phases माने ऐसे. Two, three and four. So this is, so I'll just break this up here. And I'll break this up here. Right? So this is phase one, students. यहाँ तक. Then next comes phase two. Next is phase three and next is phase फोर. सो हाउ मेनी फेजेस आर देयर? इसमें फोर फेजेस होते हैं एक कंप्लीट वेवफॉर्म में, एक कंप्लीट साइकिल में. दिस इज वन साइकिल नाउ, राइट? अ कंप्लीट साइकिल नीड्स फोर फेजेस. क्लियर? ये सीखा भी होगा तुमने कभी ना कभी, राइट? सो दिस इज वन कंप्लीट साइकिल नीड्स फोर फेजेस इन एनी सिग्नल टर्म्स दैट आई एम टॉकिंग अबाउट, इन एनी वेवफॉर्म टर्म्स दैट आई एम टॉकिंग अबाउट. ओके, तो ये कंप्लीट होता है कितना? ये कंप्लीट होता है 180 डिग्रीज वाला. अग्रीड? नो, ये 180 डिग्री कंप्लीट होएगा. यस और नो? Yes. Yes. Okay. Okay. So now that is one thing, that one complete cycle needs four phases. So see this. So I am starting from here. Let you start from anywhere. I am starting from here and I am completing till here. Hello? So this is four phases. That's one complete cycle for me and denoted by capital T. Yes. Okay. अब ये हो गया इसके time के basis पे. ठीक है, ये टाइम के बेसिस पे ये इतना टाइम ले रहा है फ्रॉम हियर टिल हियर. सो दिस साइकिल इज टेकिंग सो मच ऑफ टाइम. आई वुड हैव ड्रॉन दिस लाइक दिस ऑल्सो. मैम इसको ऐसे भी ड्रॉ कर सकती थी. इसका मतलब क्या हुआ? अभी एक एक टाइम एक साइकिल कहां तक ले रहा है? यहां तक ले रहा है, 1, 2, 3 and 4. This is my next cycle. This is my third cycle. Yes or no? Agreed. अब इसमें और इसमें क्या difference है? इसमें time कम है, cycle time कम है ना? See, this is my cycle time now. और यहाँ पे cycle time था ये. तो cycle time ज्यादा किसमें है? ये ऊपर वाले में. और cycle time कम कहाँ पे है? नीचे वाले में. Because ऊपर वाले का एक साइकिल टाइम में नीचे तीन साइकिल्स क्रॉस हो जा रही है. यस और नो? डू यू अग्री? यस. और अगर अगर इसका इसका साइकिल्स ज्यादा, साइकिल टाइम ज्यादा है, राइट? सो दैट मींस व्हाट? द फ्रीक्वेंसी ऑफ माय वेवफॉर्म इज लेस. इफ द टाइम इज मोर देन द फ्रीक्वेंसी इज लेस. डू यू अग्री? और इसका क्या आएगा? अगर मैम इसका टाइम निकालेगी और साइकिल टाइम निकालेगी डिपेंडिंग ऑन द फ्रीक्वेंसी, इसमें फ्रीक्वेंसी ज्यादा है तो साइकिल टाइम क्या आएगा? ज्यादा आएगा कि कम आएगा? कम आएगा. गॉट इट? सो टाइम एंड फ्रीक्वेंसी इन एनी वेव फॉर्म आर इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू ईच अदर. इफ द फ्रीक्वेंसी इज मोर देन द टाइम रिक्वायर्ड टू कंप्लीट वन साइकिल इज लेस. इफ द फ्रीक्वेंसी इज लेस then the time to complete one cycle is more. Do you agree? Yes. Okay, got it. ये समझा सबको मैम क्या बोल रही है यहाँ पे, ठीक है? This is in terms of time and frequency. So T stands for my cycle time, one cycle, and F stands for the frequency of occurrence, frequency of oscillations or frequency of occurrence, whatever I call it as, right? So this is the second thing that we should know when I'm talking about a pure signal, right? Clear? Right? Ab aage badhe. Now, when I come ahead, how do I give this in terms of equation is, I give this in terms of A cos
लेट इज जस्ट कम योर फर्स्ट. सो इट इज ए कॉस, ये आपको आगे भी काम आएगा. इट इज ए कॉस 5t, राइट. ए स्टैंड फॉर द एम्पलीट्यूड ऑफ द सिग्नल. सो दिस इज द एम्पलीट्यूड. एम्पलीट्यूड मैम ने लास्ट टाइम बताया था, जो जो मेरा लेंथ होता है सिग्नल का, वो मेरा एम्पलीट्यूड होता है. हाँ, वेवलेंथ. यस. सो ए इज द एम्पलीट्यूड ऑफ द सिग्नल, राइट. एंड व्हाट इज दिस फाई वैल्यू? दिस फाई वैल्यू इज द फ्रीक्वेंसी इन रेडियंस, राइट. आई कुड ईदर गिव द फ्रीक्वेंसी इन रेडियंस और एल्स आई कैन गिव दिस एज ए कॉस. अगर मुझे हर्ट्ज में देना, आई होप यू नो दैट फ्रीक्वेंसी इज इन हर्ट्ज एज वेल, राइट, एंड फ्रीक्वेंसी इज इन रेडियंस एज वेल. अगर मैम इसको हर्ट्ज में देना है, तो माय फ्रीक्वेंसी इन रेडियंस इज इक्वल टू 2πf इन टर्म्स ऑफ हर्ट्ज, राइट. सो आई विल रिप्लेस दिस एज 2πf. ठीक, गॉट इट. सो माय सिग्नल वैल्यू at any given point in time is equal to a cos 2πft, right? F कहाँ से मिला आपको? क्योंकि आपके पास time का value था, तो आपने frequency calculate किया. Simple. अगर मैंने capital T cycle time दिया, तो आप frequency calculate कर सकते हो 1/f करके, तो आपको hertz में value आया. अब अगर आप मुझे 2πf calculate करके दोगे, तो that will give me what is the strength of that particular signal at that particular given point in time. Is this clear? Yes. Is this clear to everyone? Samajh aa gaya na? Okay. So analog signal, my A can be anything between any negative value to any positive value, right? And A value. And time could be anything between minus infinity to plus infinity. A is the amplitude of the signal. Phi is the frequency in radians, F is the frequency in hertz, and theta is the phase in radians. This is what we have seen. ये एक phase है. इसके लिए उसको theta value दिया है. Clear? ऐसे 4θ रहेगा तो एक cycle complete होएगा. Okay, got it? This equation is clear to everyone. A cos 2πft is the main equation that we are going to see further also when I'm talking about which signal, analog signal. Clear? Any doubts in this? No, any clear. Doubts in this? Clear? Pure, yes. Frequency signals, sabko samjha. Char terms yaad rakhne aapko. Ek amplitude, ek cycle time, ek frequency. That's it. If the frequency is more, now see this. This is a well understood diagram. Ma'am? If, yes, yes. Ma'am, why we take cos here? Cos, because I have to that's your basic trigonometry. No, ये कौन सा signal है? ये एक sine का signal और एक cos का signal, बताए आपको कैसे दिखता है? So this is because this is a cos signal, that's why I'm getting this. तो अगर आप इसकी cos values calculate करोगे ना, तो आपको ऐसा ही signal आएगा. A sine signal is different. No, okay. So if I say that your signal is like this, no, suppose ऐसे वाला signal है. ये स्क्वायर वेव है ना, तो इसमें मैं कॉस नहीं दूंगी यहाँ पे. दैट्स अ डिफरेंट सिग्नल पैटर्न ऑल टुगेदर. दिस सिग्नल पैटर्न फॉलोज कॉस वाला पैटर्न, दैट्स व्हाई आई एम गिविंग कॉस हियर. गॉट इट? यस मैम. गॉट इट? नो. ओके. सो दिस डायग्राम्स क्लियर दैट इफ द एफ इज स्मॉलर, राइट, देन माई टी इज लार्जर. एंड इफ माई एफ इज लार्जर, देन माई टी इज स्मॉलर. फ्रीक्वेंसी लार्ज होगा तो विड्थ जो वेवफॉर्म का होगा वो कम होगा. ये क्लियर है सबको? अगर फ्रीक्वेंसी ज्यादा है तब, अगर फ्रीक्वेंसी कम है तो आपका जो वेवफॉर्म का विड्थ रहेगा वो भी ज्यादा रहेगा. डू यू अग्री टू दिस? यस और नो? यस. Yes. Okay. Any doubts in this? Any doubts in this diagram? No. No. Okay. So now what are we going to see is, how am I going to get my DSP system? So what is the analog signal processing and what is the digital signal processing? And what are the steps involved when I'm talking about a digital signal processing system?
राइट सो एनालॉग सिग्नल प्रोसेसिंग में कुछ भी इन्वॉल्व नहीं है. आप एक सर्किट ड्रॉ करोगे, जो भी आपका सर्किट है, एम्पलीफायर सर्किट है या आपका एफएम रेडियो का सर्किट है. सो यू गिव एन एनालॉग इनपुट टू इट एंड यू गेट द एनालॉग आउटपुट आउट ऑफ इट. सिंपल. ओके, बट देन व्हाट हैपेंस व्हेन आई हैव अ डिजिटल सिग्नल प्रोसेसिंग इनटू कंसिडरेशन इज आई हैव अ डीएसपी इन्वॉल्व, दैट्स फॉर श्योर, राइट. बट वो डीएसपी को जो इनपुट जाएगा वो एनालॉग नहीं जाएगा, राइट. वो डीएसपी को इनपुट क्या जाना चाहिए यहाँ पे एट दिस पॉइंट इन टाइम, इट शुड बी अ डिजिटल इनपुट लाइक वी हैड डिस्कस्ड यस्टरडे, राइट. बट क्योंकि मेरे नेचर में सारे रियल वर्ल्ड सिग्नल्स हैं एनालॉग, राइट. सो व्हाट एम आई यूजिंग हियर, आई एम यूजिंग एन एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्टर, एडीसी. आई कॉल दिस एन एडीसी. तो मेरे डीएसपी के इनपुट में हमेशा एक एनालॉग टू डिजिटल सिग्नल कन्वर्टर इन्वॉल्व होगा, जिसको मैं एनालॉग इनपुट दूंगी एंड माई आउटपुट वुड बी डिजिटल. And now I give this to my DSP. So what am I expecting the output as from my DSP? A digital output, right? But my requirement is not a digital output. My requirement is if I'm giving an analog input, I should get an analog output only. So I will use a reverse converter here. That's basically a DAC converter, digital to analog converter. And now I get my analog signal as the output, processed output basically. Yes, इसका modified output आएगा. Clear? So these are the steps that are involved in my ADC. So what do I need? I need an ADC, I need a DSP, and I need a DAC. Clear? Is this clear? Digital signal processing में तीन steps involved है. इसके detail में भी steps हैं, वो हम अभी देखेंगे. Is this clear as of now? What are we doing? Yes, ma'am. Yes. Okay. Yes. Now listen to this. A typical DSP system involves what? Right? At the heart, I have got my DSP. Before that, I need an ADC. After that, I need a DAC. That's for sure, right? अब मुझे input में एक filter लगेगा. ये क्यों लगेगा? ये हम बाद में देखेंगे. और मुझे output में एक reconstruction filter लगेगा. So that my signal strength, suppose मेरा signal ऐसे decay हो रहा है, तो मुझे उसे proper format में लाना पड़ेगा. So that it is given as input. Proper input to the ADC converter. I don't want my signal to decay. Decay as in distort, right? So there has to be no distortion. So basically, or else to remove the noise, I am going to use an analog filter so analog input, and we do some basic pre-processing on the input, and then I give it to the ADC, right? So main yahan pe analog de rahi hun. I am giving analog out as the output of the filter also. After ADC, my output gets converted to digital, right? And DSP ka output digital aega, DAC ka output analog aega, और रिकंस्ट्रक्शन फिल्टर का आउटपुट एनालॉग आएगा. रिकंस्ट्रक्शन फिल्टर क्यों यूज किया मैम ने यहाँ पे? क्योंकि मैम ने इनपुट में कोई प्री प्रोसेसिंग किया था, तो मैम को वो प्री प्रोसेसिंग हटाना है लास्ट में, तो इसलिए मैम उसको क्या कर रही है, वापस से रिकंस्ट्रक्शन फिल्टर यूज करके ओरिजिनल सिग्नल वापस ला रही है, बट अ मॉडिफाइड सिग्नल दैट इज टू द प्रोसेसिंग. इज दिस डायग्राम क्लियर टू एवरीवन? व्हाट आर वी डूइंग? वी विल जस्ट सी व्हाट आर दीज एनालॉग फिल्टर्स डूइंग आउट हियर. क्लियर? यस. Okay, so this diagram is much more like my previous diagram. So what is that analog filter? That is what we are going to see as of now. Okay, now understand this process of analog to digital converter and digital to analog converter. ये आपने पहले सुना है? Have you heard of this term, analog to digital converter, before? Yes. Okay, so what is involved in analog to digital converter? So it's ADC, right? So analog to digital converter, forget about this DSP as of now, we are not doing this, and also forget about this D2A converter as of now, we are just concentrating on this particular part. So that's my analog signal. ठीक है, अब आपने बोला मैम एनालॉग सिग्नल ये होता है कि वो एनालॉग इन नेचर होता है. एनालॉग इन नेचर मतलब आप बोल रहे हो कि मैम उसका इंडिपेंडेंट वेरिएबल टाइम होता है, सॉरी इंडिपेंडेंट वेरिएबल इज टाइम, एंड डिपेंडेंट वेरिएबल कुड बी एनीथिंग दैट आई एम ट्राइंग टू मेजर, सो एक्स ऑफ टी, राइट, एंड एनी सिग्नल वैल्यू दैट आई एम ट्राइंग टू मेजर. सो यू कॉल दिस एज एनालॉग बिकॉज इट इज कॉन्टिन्यूअस इन टाइम
एंड ऑल्सो कॉन्टिन्यूस इन एम्पलीट्यूड. ठीक है, और ये डिजिटल कैसे बनेगा? डिजिटल मतलब क्या मैम, क्या एक्सपेक्ट कर रही है? डिजिटल मतलब क्या एक्सपेक्ट कर रही है? मतलब एक्स एक्सिस तो टाइम ही रहेगा मैम का, है ना, और वाई एक्सिस क्या रहेगा? वाई एक्सिस भी एक्स ऑफ टी ही रहेगा. देन सम वैल्यू ऑफ सिग्नल गिवन एनी पॉइंट इन टाइम. बट देन व्हाट एम आई एक्सपेक्टिंग द आउटपुट टू बी? मुझे इसे क्या करना है, इस एनालॉग को क्या करना है? डिजिटल करना है. ठीक है, तो डिजिटल में मैं आउटपुट क्या एक्सपेक्ट कर रही हूँ, ये सिग्नल कैसा दिखेगा? स्क्वायर वेव फॉर्म्स. सो यू वांट टू से दैट ऐसा, सो आई विल जस्ट पुट इट अप हियर. यू वांट टू से दैट माय आउटपुट वुड बी लाइक दिस, समथिंग लाइक दिस. यस. ओके ओके, एनीथिंग एल्स? ये स्क्वायर में दिखेगा या डिस्क्रीट? ओके, सो मतलब मैं टाइम के बेसिस पे समझना चाहती हूँ कि ये टाइम के बेसिस पे कैसा है, ये एनालॉग है कि डिजिटल है? व्हाट यू हैव ड्रॉन, व्हाट यू आर ट्राइंग टू टेल मी टू ड्रॉ, इज दिस एनालॉग और डिजिटल? इट इज डिजिटल. ओके, कैन समबडी एल्स रेस्पॉन्ड, इज दिस एनालॉग और डिजिटल? डिजिटल मैम. डिजिटल, एंड व्हाई आर यू सेइंग डिजिटल? डिजिटल का क्या मीनिंग है? एनालॉग का मीनिंग है कॉन्टिन्यूअस टाइम, कॉन्टिन्यूअस एम्पलीट्यूड. डिजिटल का मीनिंग क्या है? डिस्क्रीट एंड टाइम, एक इंटरवल पे ये वो यस, डिस्क्रीट एंड टाइम एंड डिस्क्रीट एंड एम्पलीट्यूड, यस और नो? तो मैम सबसे पहले क्या करेगी, मैम सबसे पहले उसके डिस्क्रीट इंटरवल्स ले लेगी, कोई भी इंटरवल्स. हाँ, अभी मैम ने ऐसा लिया है फॉर एग्जाम्पल. So these are my discrete intervals. So one step done towards making my signal digital, right? So ma'am, यहाँ पे क्या करेगी? ये analog है ना आपका, तो ma'am यहाँ पे sample points choose करेगी. Yes or no? हाँ. तो अब ये एक step में digital हो गया हमारा. अब दूसरे step में ये digital क्या होगा? तो ma'am ने क्या किया है? Ma'am ने interval choose किया है. So can I call this particular difference as the interval? ये हमने लास्ट टाइम देखा था, सैम्पलिंग पॉइंट्स, यस और नो? सो लेट माय इंटरवल डेल्टी, इंटरवल बी 10 मिलीसेकंड्स, है ना? तो मैम क्या करेगी, मैम अगर जीरो से स्टार्ट कर रही है तो माया फर्स्ट सैंपल पॉइंट कहाँ पे आएगा? जीरो पे आएगा. फिर सेकंड सैंपल पॉइंट कहाँ आएगा? 10. नेक्स्ट सैम्पल पॉइंट विल बी 20. नेक्स्ट सैम्पल पॉइंट वुड बी 30. तो इसको आउटपुट यहाँ लिखते हैं, एट 10, एट 20, एट 30, एट 40. इसके बीच में मैम आउटपुट इनपुट चेक कर रही है क्या? नहीं चेक कर रही है मैम, सिर्फ ये सैम्पल पॉइंट्स पे इनपुट चेक कर रही है. इसलिए क्या हो गया, डिस्क्रीट एंड टाइम हो गया. तो वन स्टेप अचीव दैट वी हैव डन डिस्क्रीट एंड टाइम. तो मैम ने इसको कैसे किया डिस्क्रीट एंड टाइम? मैम ने कौन सा प्रोसेस यूज किया? मैम ने प्रोसेस यूज किया कौन सा, सैम्पलिंग का प्रोसेस यूज किया, राइट? सो व्हेन आई एम यूजिंग द प्रोसेस एज सैम्पलिंग, आई एम ट्राइंग टू गेट सम सैम्पल पॉइंट्स, दैट इज स्टेप नंबर वन, व्हेन आई वांट टू अचीव एडीसी, राइट? एंड व्हाई एम आई डूइंग दैट, टू गेट डिस्क्रीट एंड टाइम थिंग ऑन माई आउटपुट. ओके, एंड माई नेक्स्ट थिंग वुड बी व्हेन आई वांट टू हैव डिस्क्रीट एम्पलीट्यूड. And how am I going to get discrete amplitude? Can somebody respond? Discrete amplitude कैसे मिलेगा मैम को? अच्छा चलो, जीरो पे, जीरो पे क्या है मैम का वैल्यू, सिग्नल वैल्यू? जीरो पे मैम का सिग्नल वैल्यू क्या है? Can someone respond? जीरो ही है. ठीक है, तो जीरो पे मैम का सिग्नल वैल्यू जीरो है. ओके, सो दिस इज पॉइंट जीरो, आई एम गेटिंग द एम्पलीट्यूड एज जीरो. What happens at 10? 10 पे मैम का वैल्यू क्या है? 2. ओके, सो 10 पे मैम का वैल्यू आया 2. 20 पे मैम का वैल्यू क्या है? 4. 4 और 4.2 ले रही है मैम यहाँ पे, ठीक है? सो 20 पे मैम का वैल्यू है 4.2, राइट? 30 पे मैम का वैल्यू क्या है? सॉरी, 30 पे मैम का वैल्यू क्या है? 30 पे मैम का वैल्यू 5 है मान लो, ठीक है? तो मैम यहाँ पे लेगी 5. 40 पे, आई एम जस्ट ड्रॉइंग इट फॉर वन थिंग एंड देन वी विल सी. सो 40 पे मैम ले रही है 3.9 ना,
एंड 50 पे वैल्यू क्या आया वापस? जीरो. यस और नो? यस. ओके, ये स्टेप समझा सबको? मैम ने क्या किया, मैम ने वो वाले सैंपल पॉइंट्स पे जो मैम ने इंटरवल चूज किया था, वो सैंपल पॉइंट्स पे मैम उसका एम्पलीट्यूड चेक कर रही है. यस और नो? और वो एम्पलीट्यूड मैम ने अभी सिर्फ वो एम्पलीट्यूड उठा के यहाँ पे लिखा है, अभी कंप्लीट नहीं हुआ है वो. राइट? सो दैट इज व्हेन आई कम टू सैंपल एंड होल्ड स्टूडेंट्स. राइट? ये जब आप आउटपुट ड्रॉ करोगे ना इसका, तो दिस विल गो लाइक दिस. राइट? एंड देन दिस गोज लाइक दिस. अब दिस, ये तो हो गया सैंपल, ये हो गया होल्ड. देन आई कम टू सैंपल, देन आई कम टू होल्ड. आई गो टू सैंपल, आई गो टू होल्ड. राइट? एंड व्हाई एम आई नीडिंग दिस होल्ड, व्हाई इज माई सर्किट नीडिंग दिस होल्ड वाला टाइम? ये जो हॉरिजॉन्टल आपको बार दिख रहा है, ये होल्डिंग टाइम है. मैंने सैंपल लिया, मैंने होल्ड किया, मैंने सैंपल लिया, मैंने होल्ड किया. व्हाई एम आई नीडिंग अ सैंपल एंड होल्ड सर्किट आउट हियर? बिकॉज एक सैंपल पे मैं उसका एम्पलीट्यूड चेक कर रही हूँ, मैं लिख रही हूँ यहाँ पे टू. उसके बाद जब मैं नेक्स्ट सैंपल पे जा रही हूँ, आई नीड टाइम टू गेट द एम्पलीट्यूड ऑफ दिस पर्टिकुलर वैल्यू. नो? सो दैट टाइम, वेटिंग टाइम इज कॉल्ड एज होल्ड. व्हेन आई वांट टू एनालाइज व्हाट इज द एम्पलीट्यूड एट दैट गिवन पॉइंट इन टाइम, आई पिक अप द सैंपल, आई होल्ड टू गेट द वैल्यू फॉर दैट सैंपल. आई पिक अप द सैंपल, आई होल्ड टू गेट द वैल्यू फॉर दैट सैंपल. गॉट इट? सो दिस इज हाउ माई सैंपल एंड होल्ड सर्किट इज फंक्शनिंग. इज दिस क्लियर? पहला मैम ने क्या स्टेप किया? सैम्पलिंग किया. सैम्पलिंग में मैम सबसे पहले क्या कंसिडर करेगी? टाइम इंटरवल कंसिडर करेगी कि कितने टाइम इंटरवल में मैम को सैम्पल पॉइंट्स चूज करने हैं. गॉट इट? सेकेंड स्टेप मैम क्या करेगी? उस सैम्पल पॉइंट्स के लिए मैम सैम्पल एंड होल सर्किट करके उसका एम्पलीट्यूड रिटर्न करेगी. क्लियर? इज दिस क्लियर? सेकेंड स्टेप. एनी डाउट्स हियर? प्लीज डू आस्क. मैम प्लीज रिपीट. यू वांट मी टू रिपीट द स्टेप नंबर वन? नो स्टेप नंबर टू. स्टेप नंबर टू. ओके, अब लेट अस जस्ट मूव हियर. इसके आगे जा रही है मैम. अब ये हो गया 60, 70, 80 एंड 90. आई एम एट टाइम इंटरवल 60 नाउ. ठीक है, 50 का मेरे पास डेटा है, 50 का डेटा है जीरो, वो हमने ऑलरेडी यहाँ पे पुट किया है. राइट? अब मैम 60 पे आ रही है, 60 वाले सैंपल पॉइंट पे 50 का मैम ने ऑलरेडी डेटा लिया, सो मैम कम्स टू 60. राइट? अब मैम जब 60 पे आएगी, तो मैम को उसका एम्पलीट्यूड एनालाइज करने के लिए टाइम लगेगा. सो दैट इज माई होल्ड टाइम. आई एम कमिंग टू दी सैम्पल पॉइंट, देन आई एम होल्डिंग देयर, होल्डिंग देयर आउट हियर. 70 पे आने के पहले मैम 60 से 70 जा रही है, बट मैम नीड्स टाइम टू एनालाइज कि 60 पे एम्पलीट्यूड क्या है. अगर मैम जल्दी जल्दी सिर्फ सैंपल्स चूज करेगी, तो मैम को एम्पलीट्यूड चूज करने का टाइम नहीं मिलेगा. सो दैट इज सैंपल एंड होल्ड. सो इट्स लाइक टेक अ सैंपल, गेट द वैल्यू, होल्ड देयर, देन गेट द सैंपल, होल्ड देयर, देन गेट द सैंपल, होल्ड देयर. राइट? सो इट इज सैम्पलिंग एंड होल्डिंग, सैम्पलिंग एंड होल्डिंग, होल्डिंग टू गेट द एम्पलीट्यूड ऑफ दैट पर्टिकुलर सैम्पल. क्लियर नाउ? यस क्लियर. इज दिस क्लियर? ओके, ये समझा सबको, सैंपल एंड होल्ड की यूज कर रहे हैं यहाँ पर, हम सैम्पलिंग नहीं कर रहे हैं, यस मैम. क्लियर नो? ओके, लेट अस जस्ट मूव अहेड. तो पहला स्टेप क्या था? सैम्पलिंग था. सैम्पलिंग में क्या किया हमने? टाइम इंटरवल चूज किया, और उस टाइम इंटरवल पे हमने सैम्पलिंग पॉइंट्स डिसाइड किए कि क्या सैम्पलिंग पॉइंट्स होंगे. इससे मैम का गोल कौन सा अचीव हुआ? मैम का गोल डिस्क्रीट टाइम को लेके अचीव हो गया. सो मैम ने कॉन्टिन्यूअस टाइम को डिस्क्रीट टाइम में कन्वर्ट किया. दैट इज स्टेप नंबर वन. अब मैम का सेकेंड टास्क ये है कि मैम को जो कॉन्टिन्यूअस एम्पलीट्यूड है, उसको भी डिस्क्रीट करना है, डिस्क्रीट एम्पलीट्यूड करना है. उसके लिए मैम ने पहले क्या किया? मैम ने सैम्पल एंड होल सर्किट यूज किया. ऑन दो सैम्पल पॉइंट हाउ आर सपोज टू गेट द एम्पलीट्यूड? राइट? वो स्टेप हो गया. अब उसके रिटर्न में मैम को कुछ वैल्यूज ऐसी आई. यस, अग्रीड. ठीक है, ये क्या, ये वैल्यूज डिजिटल हैं? कैन समबडी रिस्पॉन्ड? सपोज मैम का ये जो मैम जो सिग्नल चेक कर रही है वो वोल्टेज है सपोज. हाँ, तो मैम को ये जो वोल्टेज रिटर्न हुआ, जो मैम जिसको नंबर्स दे रही है 0, 2, 4.25, 3.90, आर दीज वैल्यूज डिजिटल?
और एल्स लेट मी जस्ट पुट, आर दीज वैल्यूज डिस्क्रीट? मुझे तो डिस्क्रीट करना है ना एम्पलीट्यूड को. ये डिस्क्रीट है क्या? ये डिस्क्रीट है क्या? ये डिस्क्रीट नहीं है क्योंकि उसमें क्या है, 4.2 है, 3.9 है. मेरे मेरे डिजिटल सिस्टम को ये वैल्यूज नहीं समझती हैं. मेरे डिजिटल सिस्टम को क्या वैल्यूज समझती हैं? कोई बताएगा? व्हाट डज माय डिजिटल सिस्टम अंडरस्टैंड्स विच लैंग्वेज? बाइनरी. बाइनरी लैंग्वेज, वेरी नाइस. माई डिजिटल सिस्टम अंडरस्टैंड बाइनरी लैंग्वेज, दैट मीन्स इन टर्म्स ऑफ जीरोज एंड once only. It will never understand 4.2, 3.9, 5, 2, 0. What is it going to understand? Iska binary equivalent kya hai? Active, high, active, low. Yes. So till the time I don't get the binary equivalence for this, I am not done with my discrete amplitude. I cannot call this as discrete amplitude. So uske liye hum kaun sa step use karenge? Quantization and digitization ka step use karenge. Got it? वो मैं next slide में explain कर रही हूँ. ये समझा आपको सबको, sampling क्या है, sample and hold क्या है, right? तो कोई भी ADC circuit में तीन step involved है. One is sampling, second is sample and hold, and the third is when I want to convert it into binary codes. Let us just put this as codes, right? Zero will have a code, five will have a code, 3.9 को देखते हैं हम क्या कर सकते हैं, 4.2 will have a code. Right, so that covers under quantization and digitization. Till here it is complete to everyone, it is clear to everyone, so that we proceed. Okay, ma'am. Okay, now this is all that we have seen. Key signals kya hote hai? I'm not touching upon this. Ye hamara A to D converter hai jo humne dekha. To isme pehle hai sampler, next is quantizer, next is coder. Right, so sampler mein humne dekha mera ek to sampling intervals hai. So I have got sampling intervals as one thing, and second is what? Can somebody respond? Sample and hold. Yes or no? Now we are seeing quantizer and decoder part out here. Sample and hold we have done, so I'm not getting into the theory. The concept remains the same. Now, abhi dekho, ye ek signal hai. ठीक है, this is one analog signal that is varying. From 0 to 10, ये टाइम है आपका, ठीक है, और ये है आपका एम्पलीट्यूड, ठीक है. ये 0 से 10 के टाइम इंटरवल पे वैरी कर रहा है. अगर मैं एवरी 1 सेकेंड पे सैम्पलिंग पॉइंट चूज करूं, सो माई आउटपुट वुड बी लाइक दिस, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, राइट. एंड इफ आई एम टेकिंग एट एवरी 0.1 मिली सेकेंड्स, 0.1 seconds. So see the number of samples that I'm going to generate, right? And if I'm taking samples at every 1 microsecond, then I'm generating so many number of samples, right? So choosing the right number of samples is also very important when I am taking my sample and hold sampler into consideration. Is this clear? Ki alag alag sampling points pe aapka kitna sample points generate hoga? It is also on the application that we are choosing, where I need less number of samples are sufficient, or I need to increase the number of samples, reduce the number of intervals, so on and so forth, right? ये हमने देखा, एक signal है, इस पे मैम ने क्या किया, इस पे मैम ने sample points choose किया, ठीक है. अब sample points choose करने के बाद मैम ने क्या किया, sample points कैसे choose किया, interval के basis पे choose किया, right? उसके बाद मैम ने क्या किया, उसके बाद मैम ने वो sample points पे उसका amplitude check किया. Right, so this is my sample and hold very clearly. At zero, I am getting my amplitude at zero. Next, I move on to my next time interval 5, right? और इस 5 पे जाने के बाद मैम यहाँ पे होल्ड कर रही है, बिफोर शी गोज टू द नेक्स्ट टाइम इंटरवल, राइट. यहाँ पे होल्ड क्यों कर रही है? क्योंकि मैम को ये वाला वैल्यू चाहिए इसके लिए. उसके बाद वो होल टाइम तक मेरा सैंपल सर्किट विल गो टू द नेक्स्ट सैंपल पॉइंट, and then again it will hold, right? So this is how my sample and hold basically works for getting the amplitude at that particular time. Okay, we come to this Nyquist at a later value. Now I want to touch upon this. So now we come to quantizer. Theek hai, ab let me just create one more slide here, 1 second. Thank you.
Okay, now we come to our quantizer students. Let me just draw what we have done till now. This was the signal, right? Ma'am ne choose kiya del t. Del t was for the interval, right? And after ma'am has chosen the intervals, ma'am ko ye wale points aaye as my sample points. ठीक है, फिर ये सैंपल पॉइंट्स आने के बाद में मैम ने क्या किया, मैम ने उसको सैंपल किया. ओके, एंड आफ्टर आफ्टर सैंपलिंग मैम को डिस्क्रीट टाइम आया, कुछ ऐसा रिटर्न हुआ टाइम इंटरवल, राइट? एंड नाउ मैम इज टेकिंग एट दिस एट द सेम थिंग दैट जीरो, नेक्स्ट मैम विल गो एट वन, फिर मैम नेक्स्ट पे जाएगी, राइट? फिर मैम नेक्स्ट पे जाएगी, तो ये सैंपल एंड होल्ड करके मैम को यहाँ पे वैल्यूज आए. ठीक है, सो से दिस इज वोल्टेज दैट वी हैव सीन. ओके, नाउ वी कम टू द नेक्स्ट थिंग कि मैम को यहाँ पे वैल्यू आया था जीरो, फिर मैम को आया था टू, फिर मैम को आया था 4.2, नेक्स्ट आया 5, नेक्स्ट आया 3.9 और नेक्स्ट आया 0. यही वाले एग्जांपल्स मैं कंसिडर कर रही हूँ, राइट? सो दीज आर दी वैल्यूज. नाउ वी केम टू अ कंक्लूजन दैट दीज आर नॉट डिजिटल वैल्यूज, दीज आर अगेन एनालॉग वैल्यूज ओनली, एंड आई वॉन्ट माई सिस्टम टू बी डिजिटल, एंड सो आई विल बी नीडिंग माई माई सिग्नल वैल्यूज टू बी इन टर्म्स ऑफ बाइनरी कोड्स, राइट? अब बाइनरी कोड समझने के पहले एक चीज हमें याद रखनी है, 2 raised to n is equal to some value. अगर मैम ने बोला कि n क्या है यहाँ पे, number of bits, ये हमने graphics में भी किया है, ये हमने बहुत सारी जगह पे किया है, number of bits. If 2 raised to 3 is equal to what, 8. If I have 3-bit binary, then I can have how many codes from 0 to 7. Do you agree? Do we agree to this, students? Yes. Relationship हमने बहुत बारी किया है. अगर अगर 2-bit binary रहेगा तो मैम maximum 4 codes generate कर सकती है from 0 to 3. अगर 4-bit binary रहेगा तो मैम 16 codes generate करेगी from 0 to 15. Do we agree to this, everybody in the class? Yes, ma'am. Yes. अब मैम को क्या करना है? अब मैम को binary codes generate करने हैं, right? तो सबसे पहले मैम, so our next step is using a quantizer. What is a quantizer going to do is, step number one, my quantizer will quantize these levels. जो मेरा y level है ना, अब हम y पे concentrate करेंगे. हमारा x sort out हो गया है, अब हम y पे concentrate करेंगे. ठीक है, y पे जो वोल्टेज है मेरा वो अभी एनालॉग है, मुझे उसे डिस्क्रीट करना है, तो मुझे यहाँ पे लेवल्स डिसाइड करने पड़ेंगे. दीज आर माई क्वांटाइजेशन लेवल्स, राइट? तो ये जो मैम ने यहाँ पे 2 raised to 3 इज इक्वल टू 8 लिखा है, या 2 raised to 4 इज इक्वल टू 16 लिखा है, सो दीज आर दी नंबर ऑफ लेवल्स दैट आई हैव. सो इधर आई कैन हैव लेवल्स फ्रॉम 0 to 7. 0 to 7 मतलब 8 levels for how many bit binary? 3-bit binary. तो अगर मेरा binary code 3 bits का है, तो मैम के कितने levels होंगे? 8 levels होंगे. अगर मैम का binary code 4 bits का है, अगर मैम का binary code 4 bits का है, तो मैम के कितने levels आएंगे यहाँ पे voltage levels? Can somebody respond? 0 to 15. 0 to 15 levels आएंगे. अगर मैम का 2-bit binary code है, तो मैम के कितने levels आएंगे? 0, 1, 2 and 3. That is 4 levels out here. Is this clear to everyone? How am I going to get the quantization levels? So these are what we mean by quantization levels. Now understand कि ये मैम जो quantization levels बोल रही है, इसकी जरूरत क्या है? अब यहाँ पे मैम को first value क्या आया? 0. उसके बाद मैम को वैल्यू क्या आया? 2. फिर क्या आया? 4.2. अब मैम इस 4.2 का क्या करेगी? 4.2 तो कोई बाइनरी नहीं है, इसको मैम को राउंड ऑफ करना पड़ेगा. ठीक है, तो ये राउंड ऑफ किस पे होगा? 4 पे होगा. इसके बाद नेक्स्ट क्या आया मैम को? 5 आया. फिर क्या आया मैम को? 3.9 आया. तो 3.9 मैम राउंड ऑफ करेगी किस पे? 4 पे आ गया. और नेक्स्ट वैल्यू क्या आया? 0 आया. Is this clear to everyone? What am I saying? Ma'am, लेकिन 5 कैसे आया? 6 आएगा ना? Where 6?
वाई एक्सिस पे 2 4 जीरो ऐसा आएगा ना? नहीं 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 क्यों आएगा, 0 to 7 है ना, 0 1 2 3 4 5 6 and 7 सारे नंबर आएंगे ना. ओके इवन नंबर्स क्यों आएंगे, 3-bit बाइनरी है, 3-bit बाइनरी है तो यू कैन जनरेट नंबर्स फ्रॉम 0 to 7 ऑल द नंबर्स है ना. मतलब हाउ डू यू राइट इट देन, 0 0 0 0 0 1 0 1 0 0 1 1 ये याद है? हाँ हाँ याद है ना. तो ये सारा 0 to 7 तक जाएगा, मतलब टोटल 8 नंबर्स प्रोड्यूस होंगे राइट. अगर 2-bit बाइनरी है तो 4 नंबर्स प्रोड्यूस होंगे राइट. तो मेरा वोल्टेज लेवल्स किस में हो गया, अभी क्वांटाइजेशन लेवल्स में हो गया ठीक है. क्वांटाइजेशन लेवल्स विल ऑटोमेटिकली इन्वॉल्व योर योर राउंड ऑफ थिंग, बिकॉज आई वॉन्ट टू कन्वर्ट माई 4.2 to 4 राउंड ऑफ, और 3.9 to 4 और else जो भी नंबर है आपका 5.15 पे जाएगा. समझ आया? तो वो एक क्वांटाइजेशन लेवल उठाएगा वहां से, जो भी नियरेस्ट रहेगा वो वाला है. क्लियर? यस. इज दिस क्लियर? ओके. सो नाउ व्हाट आउटपुट एम आई एक्सपेक्टिंग हियर, कैन समबडी टेल मी? क्वांटाइजेशन के बाद मैम एक्सपेक्ट क्या कर रही है, मैम आउटपुट क्या एक्सपेक्ट कर रही है, कि ये वाले जो सिग्नल वैल्यूज मैम को आए हैं, जो फर्स्ट वैल्यू 0 है ठीक है, सेकेंड वाले पे 2 था, नेक्स्ट पे क्या आ जाएगा वैल्यू मेरा 4.2 का, क्या हो जाएगा क्वांटाइजेशन लेवल 4, 5 का इट विल रिमेन 5, नेक्स्ट 3.9 विल गो टू 4 अगेन राइट, एंड देन नेक्स्ट कम 0. डिड यू अंडरस्टैंड दिस स्टेप, क्वांटाइजेशन का स्टेप? यस. नाउ आई हैव ओनली इंटीजर वैल्यू स्टूडेंट्स, नो डेसिमल वैल्यूज, बिकॉज मैंने राउंड ऑफ कर दिया तो मैंने क्वांटाइजेशन लेवल्स डिसाइड किए ठीक है. बट क्वांटाइजेशन लेवल्स डिपेंड्स ऑन व्हाट, डिपेंड्स ऑन द नंबर ऑफ बिट्स इन योर कोड. सो डोंट फॉरगेट दिस. सो फर्स्ट ऑफ ऑल आई हैव टू डिसाइड द नंबर ऑफ बिट्स इन माय कोड, देन आई कम टू दिस क्वांटाइजेशन लेवल्स राइट. और वो आपको कैसे मिलेगा, वो आपको वोल्टेज के हाईएस्ट वैल्यू से मिलेगा. मैम का यहाँ पे वोल्टेज का हाईएस्ट वैल्यू क्या था, 5 था. एंड 5 मैम किस में, कौन से ब्रैकेट में फिट कर सकती है, 0 to 7 में फिट कर सकती है, 0 to 3 में फिट कर सकती है. 5 मैक्सिमम है मैम का वोल्टेज, तो मैम एम्पलीट्यूड 5 अगर मैक्सिमम है तो 0 to 7 में आ जाएगा. तो मैम ने कितना बिट्स चूज किया, 3 बिट्स चूज किया. इसलिए मैम ने कितने क्वांटाइजेशन लेवल्स रखे, 8 क्वांटाइजेशन लेवल्स राइट. अगर मैम का हाईएस्ट वोल्टेज 9 होता तो आप क्या करते, किस में फिट करते उसको, इन हाउ मेनी क्वांटाइजेशन लेवल्स कैन आई फिट इट, 16 बाइनरी 15 0 to 15 0 to 15. तो मैम को कितना बिट्स लेना पड़ता, 4 बिट्स लेना पड़ता. क्लियर? नो. इज दिस क्लियर टू एवरीवन? ठीक है, इज दिस क्लियर टू एवरीवन? क्वांटाइजेशन लेवल्स कैसे डिसाइड किया, कोई कंफ्यूजन है? ओके. सो स्टेप नंबर 1 डन, कि क्वांटाइजर में पहले हम क्वांटाइजेशन लेवल्स डिसाइड करेंगे, दैट इज ऑन द बेसिस ऑफ माय एम्पलीट्यूड, द मैक्सिमम वैल्यू ऑफ माय एम्पलीट्यूड, दैट डिसाइड्स द नंबर ऑफ बिट्स एंड अल्टीमेटली डिसाइड्स द नंबर ऑफ क्वांटाइजेशन लेवल्स दैट आर गोइंग टू बी देयर इन माय फाइनल डिस्क्रीट एम्पलीट्यूड. क्लियर? राइट. आप क्या करना है, आप उसके कोड्स जनरेट करना है. अब ये वाले एग्जांपल के लिए मैक्सिमम 5 था मेरा, मैक्सिमम 5 कितने बिट्स में हुआ, 3 बिट्स में हुआ. तो हर वैल्यू को, हर क्वांटाइजेशन लेवल को हम 3 बिट्स से एनकोड करेंगे, कोडिंग देंगे. 0 0 0, यू नो दिस, 0 0 1 0 1 0 0 1 1 1 0 0 1 0 1 1 1 0 1 1 1. राइट. नाउ व्हाट विल गो टू माय डिजिटल सिस्टम? So if I can draw my digital system here, DSP processor, ठीक है. अब मुझे बताओ कि ये quantization, अब codes क्या generate हुए मैम के, first 0 है तो कौन सा code generate हुआ, 0 0 0. Next क्या generate हुआ, 0 1 0 binary code. Next क्या generate हुआ, 1 0 0 for 4. Next is for 5, 1 0 1, right. Next is again for 4, 1 0 0, and next is a 0 0 0 0. Is this clear? So, ma'am, agar first interval pe kaun sa code generate kar rahi hai, 0 code generate kar rahi hai. Fir after every 10 seconds, ma'am second interval check kar rahi hai,
फिर 20 पे चेक करेंगे, फिर 30, फिर 40 और फिर 50. यस और नो? इज दिस क्लियर टू एवरीवन? ओके, तो अब बताओ मेरे डीएसपी को इनपुट कैसे जाएगा? एडीसी हो गया राइट? एडीसी किया हमने, एडीसी हमने बहुत अच्छे से अचीव किया, हमने डिस्क्रीट टाइम भी कर दिया और डिस्क्रीट एम्पलीट्यूड भी कर दिया. डू यू अग्री? ये डिस्क्रीट हो गया ना अभी, परफेक्ट डिस्क्रीट विद डिफरेंट क्वांटाइजेशन लेवल्स एंड डिफरेंट वैल्यूज. चलो नाउ वी स्टार्ट एट व्हाट इज माय सिग्नल वैल्यू एट एक्स ऑफ टी. फर्स्ट टी क्या लिया मैम ने? फर्स्ट टाइम क्या लिया मैम ने? एक्स जीरो. यस, तो एक्स जीरो पे मैम का कोड क्या है? जीरो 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 जीरो. नो, जीरो इज नॉट द कोड. नाउ अगेन माय कंप्यूटर डज नॉट अंडरस्टैंड जीरो. इट विल अंडरस्टैंड व्हाट? जीरो जीरो जीरो. वो जाएगा मेरे डीएसपी को और वो प्रोसेस होएगा. इज दैट क्लियर? व्हाट एम आई सेइंग? यस क्लियर टू एवरीवन? हाउ डिड वी कन्वर्ट इट? नाउ मोर अप्रोप्रिएटली, वन सेकेंड, लेट मी जस्ट कम बैक हियर. Just add one more thing here. Now listen to this carefully. अब सिग्नल जाएगा कैसे? ये आपने देख, सॉरी, हैव यू सीन दिस? सो आई हैव समथिंग एल्स एज एक्स ऑफ टी. ये समझना सब अच्छे से. जीरो, टू, फोर, फाइव, नेक्स्ट वाज फोर, नेक्स्ट वाज जीरो. ठीक है, इसका मीनिंग और इसका मीनिंग डिफरेंट है राइट? नाउ व्हेन आई गिव माय सिग्नल इन स्क्वायर ब्रैकेट्स, that means I am talking about a digital signal, a discrete signal. ठीक है? When I am giving my signal in rounded brackets, that means I am talking about an analog signal. Clear? Clear? Yes. अब मैम ने यही Yes. सिग्नल को, Yes, ma'am. यही वाले जो सिग्नल्स मैम ने क्वांटाइज किए हैं और मैम ने कोड किए हैं, मैम ने उसको यहाँ पे दिया. फर्स्ट इंटरवल में जीरो है, ठीक है? सेकेंड में मैम का वैल्यू टू था, नेक्स्ट में फोर है, नेक्स्ट में फाइव है, नेक्स्ट में फोर है, लास्ट में जीरो है. सी, फर्स्ट में जीरो है, नेक्स्ट में टू है, नेक्स्ट फोर. दिस, सो दिस इज माय डिजिटल सीक्वेंस. सिग्नल का सीक्वेंस बनाया अभी मैम ने. और मैम अब इस सीक्वेंस को किसको देगी? डीएसपी को देगी प्रोसेस करने के लिए. ठीक है, और अगर मेरा डीएसपी प्रोसेसर ये है कि सिग्नल को एनहांस करो राइट, तो सिग्नल को एनहांस करेगा कोई दूसरे लेवल पे और मुझे आउटपुट भी यही फॉर्मेट में देगा, डिजिटल फॉर्मेट में ही देगा. इज दिस क्लियर टू एवरीवन? गॉट इट? डिड यू यस अंडरस्टैंड हाउ डिड आई कन्वर्ट दिस? ये पूरा प्रोसेस, एडीसी वाला प्रोसेस, यू विल हैव टू अंडरस्टैंड दिस प्रोसेस वेरी क्लियरली. हाँ राइट, क्लियर टू एवरीवन? यस Any doubts in this? Any doubts? Any doubts? If you have any doubts, please do ask. Sampling क्या है? Sampling and hold क्या है? और quantization क्या है? तो कितने steps हैं? कोई quickly बताएगा कितने steps हैं मेरे ADC में? How many steps are there in ADC? Can someone respond? Yes. One is sampler. Next is सैंपल एंड होल्डिंग वो सैम्पलर में आ गया. सैंपल एंड नेक्स्ट इज होल्ड क्वांटाइजर, है ना? एंड थर्ड इज कोडर. सैम्पलर में आपका आया सैंपल एंड होल्ड, है ना? क्वांटाइजेशन, क्वांटाइजर क्यों चाहिए? कोई एक रीकैप, क्विक रीकैप. व्हाई एम आई नीडिंग अ क्वांटाइजर? फॉर वाई एक्सेस फॉर वाई एक्सिस राइट? मेरे को क्या करना है वाई एक्सिस पे? उसको डिस्क्रीट करना है ना? उसको डिस्क्रीट करने के लिए मुझे उसके, उसमें क्या चाहिए? उसमें क्वांटाइजेशन लेवल्स चाहिए, क्वांटाइजेशन लेवल्स.
right? And who's going to give me these quantization levels? Can somebody respond quickly? Quantization levels, kaun decide karega? Bit. Number of bits. Yes, yes. Who will decide the quantization levels? Number of bits. Coding mein kitna bits chahiye? Ek to aapka wo parameter hai jo decide. Dusra? Kaun decide karega? Sabse important. Number of bits bhi koi decide karega. Kaun hai wo? Quantization levels bhi koi decide karega. Who's that? Amplitude. How many levels? Haan, very nice. Number of amplitude. Superb. Okay. Yes, the maximum amplitude. The maximum amplitude is the main thing. Who's going to decide upon the quantization levels and ultimately decide upon the number of bits. So, sabse important hai aapka max amplitude. Jo bhi hai aapka. ठीक है तो वो डिसाइड करेगा कि कितने क्वांटाइजेशन लेवल्स आएंगे और क्वांटाइजेशन लेवल्स एक बार आपके कंफर्म हो गए फिर आप कोडर में उसको कोड करोगे जैसे मैम ने 3 bits के कोड जनरेट किए ठीक है अगर आपका 4 bits का है तो आप 4 bit कोड्स जनरेट करोगे और आप उसको अभी क्या दोगे इनपुट अभी आप उसको सिग्नल को इनपुट क्या दोगे डिजिटल सीक्वेंस इनपुट दोगे डिजिटल सिग्नल इनपुट दोगे टू योर डीएसपी एंड देन प्रोसेस इट इज दैट क्लियर टू एवरीवन व्हाट डिड वी डू हियर Any doubts here, ADC? Yes, any doubts in ADC? If no doubts, then we stop for today. Clear to everyone? And if that's clear, just allow me a minute to continue with your attendance. Yes, so we have numbers from 1 to 20. How many are there? 1 to 20. Am I audible?